नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने क्रेजी टिप्स मेडिसिन यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, सबसे पहले अपन लोग जानते हैं कि यदि कोई भी पेशेंट वेंटिलेटर पे है तो यदि कोई भी नर्सिंग स्टाफ जो होता है हैंडओवर दे रहा है आपको, तो सबसे पहले हैंडओवर में आपको क्या क्या चीज़ें देखनी होती है, हैंडओवर में क्या क्या चीज़ लेनी होती है, स्टेप बाय स्टेप बताएंगे। दोस्तों, सबसे पहले आपको किसी भी पेशेंट के, यदि वेंटिलेटर पर पेशेंट है तो उसका यदि आप हैंडओवर ले रहे हो, अगला स्टाफ यदि नाइट स्टाफ मॉर्निंग स्टाफ को हैंडओवर पास कर रहा है, तो हैंड ओवर लेने से पहले आपको ये 4 वर्ड आपकी ज़ुबान पर रटे होने चाहिए। एस बार जो है, एस बार, ये 4 वर्ड आपके ज़ुबान पर रटे होने चाहिए। एस बार मीन्स होता है एस से सिचुएशन, बी से बैकग्राउंड, ए से असिस्मेंट, आर से रिकमेंडेशन। ये 4 वर्ड आपकी ज़ुबान पर रटे होने चाहिए। आपको हैंड ओवर लेने में आप बहुत ही आसानी होगा। आप आसानी से आप समझ जाएंगे, पेशेंट की पूरी डिटेल आपको नॉलेज हो जाए। क्या होता है कि कभी कभी नर्सिंग स्टाफ ऐसे हवे में हैंड ओवर ले लेता है, फिर डॉक्टर्स जब राउंड पे आते हैं पूछते हैं तो उनको कुछ पता नहीं होता है। तो आपको 4 वर्ड आपको पता होना चाहिए। क्या? एस से सिचुएशन, बी से बैकग्राउंड, ए से असिस्मेंट, आर से रिकमेंडेशन। सबसे पहले हम हैंडओवर लेने से पहले आपको हम पेशेंट का हैंडओवर, यदि कोई हमें पास कर रहा है, कोई नर्सिंग स्टाफ पास कर रहा है, तो हमें सबसे पहले उस पेशेंट का बैकग्राउंड चेक करना होता है। बैकग्राउंड के बारे में हमें हैंडओवर लेना होता है। तो बैकग्राउंड में हम किसी पेशेंट का बैकग्राउंड यदि ओवर लेंगे तो हमें क्या क्या पूछना होता है हैंडओवर में, कि पेशेंट यदि इंटूबेटेड है तो पेशेंट क्यों इंटूबेट हुआ था, ठीक है, आखिर में पेशेंट को क्यों इंटूबेट किया गया था, इंडिकेशन क्या क्या है, कितने दिनों से वेंटिलेटर पे है पेशेंट, उसका डिजीज़ क्या है, डायग्नोसिस क्या है। तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। क्या क्या कभी क्या होता है कि ये कोई डॉक्टर्स आ गए राउंड पे, पूछ लिए कि ये इंटूबेट क्यों किया गया, तो आपको पता नहीं, बोल दोगे कि साहब सर हमको नहीं पता है। तो आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए। बैकग्राउंड में आपको ये चीज़ पूछना है हैंडओवर में कि पेशेंट कितने दिन से इंटूबेटेड है, क्यों इंटूबेट हुआ था, और इसका डिजीज़ क्या है, डायग्नोसिस क्या है। तो ये आपको बैकग्राउंड में पूछना है। अब आते हैं हम पेशेंट के सिचुएशन पे, कि पेशेंट का सिचुएशन क्या क्या है। तो सिचुएशन में हम हैंडओवर में क्या क्या पता करेंगे, पूछेंगे कि आज का कंडीशन क्या है, करेंट कंडीशन ऑफ पेशेंट, यानी कि पेशेंट का अभी कंडीशन कैसा है, अच्छा है कि बुरा है, यानी स्टेबल है कि अनस्टेबल है, या लिथार्जिक है, या अनकॉन्शियस है, या सेमी कॉन्शियस है। इस तरीके से आपको पूछना है, उसका सिचुएशन पता करना है। तो करेंट कंडीशन ऑफ पेशेंट, यानी कि आज का कंडीशन क्या है, उसकी सेटिंग्स तो नहीं चेंज हुई है वेंटिलेटर के, उसको और कोई प्रॉब्लम्स तो नहीं हुए हैं, ब्लीडिंग वगैरह तो नहीं हुई है, नेजल ब्लीडिंग, ओरल ब्लीडिंग तो नहीं हुई है। उसकी प्लानिंग क्या है, यानी कि जब क्या क्या होता है कि कभी जो नाइट में डॉक्टर्स होते हैं वो मान लीजिए CBC LFT KFT लिख दिए, प्लान में लिख दिए कि प्लान में आज इसका MRI होना है। अब आपको हैंडओवर में आप ऐसे हवा में ले लिए, पता ही नहीं है, डॉक्टर आए पूछे कि इसकी MRI हो गई, आपको पता ही नहीं है। तो आपको उसके प्लान के बारे में पूछना है स्टाफ से हैंडओवर लेते टाइम कि इसकी प्लान क्या है। एक्सटूबेशन का तो प्लान नहीं है, इंटूबेटेड है तो एक्सटूबेशन का तो प्लान नहीं है इसका। यदि इंटूबेटेड नहीं है तो इसको इंटूबेटेड तो नहीं करना है, ठीक है। कोई न्यू प्रॉब्लम्स तो नहीं हुए, जैसे सिक्रीशन या ब्लीडिंग वगैरह तो नहीं हुआ है। तो इस तरीके से आपको सिचुएशन में पता करना है हैंडओवर लेते वक्त, ठीक है। अब हम आते हैं असिस्मेंट में। असिस्मेंट में हम पेशेंट का क्या क्या असिस करते हैं, जैसे कि कोई भी पेशेंट है तो उसको असिस करेंगे तो उसमें पूछेंगे कि कोई स्पेशल रिस्क तो नहीं है पेशेंट में, या कोई पेशेंट में हार्ट डिजीज़ तो नहीं है, हार्ट का डिजीज़ तो नहीं है कोई पेशेंट में, एक्सटूबेशन के चांसेस तो नहीं है, एक्सटूबेशन तो नहीं करना है, एक्सटूबेशन तो नहीं करना है, या BP लो मेंटेन तो नहीं कर रहा है, हाई मेंटेन तो नहीं कर रहा है, लो फीवर या हाई ग्रेड फीवर तो नहीं इसको आ रहे हैं। तो इस तरीके से उस पेशेंट का असेसमेंट के बारे में पूछना है स्टाफ से जो हैंडओवर आपको पास कर रहा है। अब हम आते हैं रिकमेंडेशन में। रिकमेंडेशन में क्या होता है कि उससे आपको पूछना होता है कि आपका क्या असिस है, इस पेशेंट पे आपका क्या असेसमेंट है, आप क्या चाहते हैं कि इसके लिए और कुछ एडिशनल होना चाहिए, ठीक है। तो रिकमेंडेशन में आपको अगले स्टाफ से ये पूछना होता है कि क्या आपका क्या असेसमेंट था, क्या आप चाहते हो कि इसके लिए कुछ और एडिशनल होना चाहिए, ठीक है। जैसे कि कुछ भी होता है, जैसे मान लीजिए कि कोई फ्लूइड बढ़ाना हो या घटाना हो, या कोई चेंजिंग हो रही हो, तो इस तरीके से आपको रिकमेंडेशन में पूछना होता है। तो ये आपको स्टेप बाय स्टेप बताएं, बहुत ही आसान तरीके से हैंडओवर किसी पेशेंट का लेने का बहुत ही आसान ट्रिक है। किसी भी वेंटिलेटर के जो पेशेंट होते हैं उसका हैंडओवर कभी नर्सिंग स्टाफ लेता है तो इस तरीके से आप लेंगे। ये 4 वर्ड आपको पता होना चाहिए
एस बार एस से सिचुएशन, बी से बैकग्राउंड, ए से असेसमेंट, आर से रिकमेंडेशन। तो ये आपको बहुत ही आसानी होगा हैंडओवर लेने में और आशा है कि आपको समझ आ गया होगा। समझ आ गया हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि सभी के पास ये वीडियो पहुंच सके और सभी को इससे नॉलेज प्राप्त हो सके। सो थैंक यू।